I again welcome the speaker of the day, Professor Omlata Bhagat ma'am from the Department of Physiology, All India Institute of Medical Sciences, Jodhpur, Rajasthan. We deeply appreciate your gracious presence, ma'am, and your willingness to share your valuable insights and experiences with us today. Thank you, ma'am. I now respectfully request Muhammad Tayyab Alam, sir, Communication and Documentation Officer, whose continuous and steadfast assistance has been helping us in this webinar series, to introduce the speaker of the day. Please, sir. Thank you. Thank you, Dr. Suman. Good afternoon, everyone. I have given the responsibility to say a few words about today's esteemed guest, esteemed speaker, respected Omlata Bhagat ma'am. Respected Professor Omlata Bhagat ma'am, a seasoned expert in physiology, currently serve as a professor in the esteemed Department of Physiology at All India Institute of Medical Science, Jodhpur, who will elaborate upon today's excellent topic, that is yogic practices to achieve health, a physiological aspect. With a rich academic background, Professor Bhagat ma'am holds an MBBS from GR Medical College, Jivaji University, and an MD in physiology from MGM Medical College. In addition to her medical expertise, she is a certified yoga instructor and yoga therapy instructor, emphasizing the holistic approach to wellness and well-being. Throughout her career, illustrious career, Professor Bhagat has made a significant contribution to the field of autonomic physiology, yoga, and biomedical engineering. Ma'am research has published in renowned journals with notable works such as acute effect of cardiovascular oscillations during controlled slow yogic breathing and slow deep breathing adjuvant physiology intervention to deal with COVID-19. With these few words, now I hand over to mic to Dr. Suman for rest of the programs. Thank you, sir, for marking the beginning of the session. So to extend a warm welcome to today's expert, we would like to present a fruit basket as a representation of growth, learning, and nurturing of knowledge. We would like to request the expert of the day and Dr. Ayan Acharya, sir, to please present the fruit basket to the expert of the day. Thank you, ma'am. Thank you, sir. So let us now proceeding with the lecture session. I now would like to invite today's expert, Professor Omlata Bhagat ma'am, to please come on stage and enlighten us with your kind words. Please, ma'am. Namaskar, everyone. Namaskar. Hope you find my talk a bit informative. And at outset, I want to thank the organizers and this institution for giving me this opportunity. And I just want to ask you one thing, that
Would you like to me to speak in Hindi or English, or anything will be fine, or a mixture of it? Hindi. ठीक. सो ये इंस्टीट्यूट से मैं बहुत समय से जुड़ी हुई हूँ, दो आई हैव नॉट स्टडीड हियर. 2012 के कॉन्फ्रेंस में फर्स्ट टाइम आई केम एंड अटेंडेड एंड प्रेजेंटेड माय वर्क व्हिच आई डिड इन ड्यूरिंग माय एमडी. तो मेरे एमडी में मैंने कार्डियोवैस्कुलर पैरामीटर्स योगा के इफेक्ट को देखा था, तभी से मैं इस इंस्टीट्यूट के साथ जुड़ी हुई हूँ. एंड आफ्टर दैट आई डिड सम वर्क इन एम्स दिल्ली आल्सो. और जब मैं एम्स दिल्ली में थी तो हम कंटिन्यूस कांटेक्ट में रहे. सो आई जस्ट मैं सिर्फ इतना ही समझाने की कोशिश करूँगी या बताने की कोशिश करूँगी. मुझे पता है आप सब लर्नेड हैं, आप लोग मुझसे ज़्यादा योगा जानते हैं, और मैंने जो सर्टिफिकेशन किए हैं उनमें उतना आप लोगों से ही सीखा है, क्योंकि सम ऑफ यू जो उस समय जब मैं 12 में आई थी जो स्टूडेंट्स थे वो आज थेरेपी के टीचर्स हैं. सो इसीलिए छोटा सा एक कोशिश है हाउ वी कैन अचीव द हेल्थ यूजिंग द योगिक प्रैक्टिसेस. अ वेरी सिंपल थिंग, वी ऑल नो कि हेल्थ का डेफिनेशन क्या है. Health is a state of complete physical, mental and social well-being and not merely absence of disease and infirmity. Western world में ये जो definition है ये बहुत बाद में आई, पर अगर हम अपने योग सूत्र पतंजलि के में जाएं या काय संपत या व्यास भाष्य की तरफ जाएं, so ये concept of holistic approach to health was very much there. वहां पर बहुत शुरू से था. जैसे योग सूत्र कहता है, a state of mind that alerts and in peace at the same time. So एक ऐसी जगह आप अपने दिमाग को और शरीर को ले जा सकते हैं जहां आप पूरी तरह से अलर्ट भी हैं और शांत भी हैं. सो वहां पर वो जगह तभी हो सकती है जब पूरी तरह से आप स्वस्थ हैं. स्वस्थ को अगर हम इस तरह से समझें स्वास्थ्य को, तो स्वयं में स्थित ही स्वास्थ्य है. अगर आप स्वयं में स्थित हैं, मतलब आप खुद को समझ पा रहे हैं, आपके शरीर की जो भी प्रतिक्रियाएं क्रियाएं हैं उनको हम समझ भी पा रहे हैं और हम उनके साथ रिएक्ट करने के या रिस्पॉन्स करने के सक्षम भी हैं. काय संपत्त भी इसी तरह से, वो सिर्फ आपकी फिजिकल एट्रीब्यूट्स की बात नहीं करता है, वो आपके स्ट्रेंथ की और रेजिलियंस और स्टेमिना की भी बात करता है. व्हेन यू से रेजिलियंस, द रेजिलियंस कुड बी फिजिकल रेजिलियंस और साइकोलॉजिकल रेजिलियंस, राइट? एंड देन वी ऑल नो दैट वी हैव डिवाइडेड रस, धातु, प्रकृति, कारण, इन छोटी छोटी चीजों से मिलकर के हम पूरी की पूरी हेल्थ को वो करते हैं, डिफाइन करते हैं. तो योगा कैसे हेल्थ को अचीव कर सकता है? वेरी सिंपल थिंग. विवेकानंद का कहना है कि आप एक छोटी से छोटी मसल को भी अपनी इच्छा से कंट्रोल करने की क्षमता रखते हैं अगर आप योगी हैं तो. और हार्ट भी आप स्टॉप कर सकते हैं और उसे वापस चला भी सकते हैं अपनी शर्तों पर. सो इतनी पावर है योगा में. अरविंदो का भी कहना है कि आप सिर्फ ह्यूमन रेस को एम्पावर नहीं कर रहे हैं, आप सुपर ह्यूमन रेस भी बना सकते हैं. सो एक बिल्कुल सिंपल सी भाषा में अगर बोला जाए तो एक्सरसाइज एंड योगा इज एन एक्सरसाइज इन मोरल एंड मेंटल कल्टीवेशन दैट जनरेट्स गुड हेल्थ, आरोग्य, कॉन्ट्रीब्यूट टू लॉन्जिविटी दैट इज चिरायु. द टोटल इंट्रेंसिक डिसिप्लिन कल्मिनेट्स इन टू पॉजिटिव एंड परिनियल happiness and peace. Therefore, yoga is said to be an indispensable of ultimate accomplishment of life. So, अगर आप योगा करते हैं तो आप परम शक्ति पा सकते हैं जहां की पूरी तरह से आप happiness and peace, शांति और खुशी को
एंजॉय कर सकते हैं। सिंपल अष्टांग योगा आप सबको मुझसे ज्यादा बेहतर है, बस मैंने आपके अष्टांग योगा के कॉन्सेप्ट को थोड़ा सा एनहांस करने की कोशिश की है। जब हम सोशल हेल्थ की, जब हम यम नियम की बात करते हैं, हम करते हैं कि क्या करना है क्या नहीं करना है, उस समय एक्चुअली वी आर केटरिंग टू द सोशल हेल्थ। व्हेन यू आर डूइंग सेइंग दैट डूइंग आसनास एंड प्राणायामस यू आर ट्राइंग टू मास्टर योर ब्रेथ एंड योर बॉडी, देन यू आर एक्चुअली केटरिंग टू योर फिजिकल हेल्थ। When you are doing dharana and dhyan, pratyahara and dharana, you are actually doing a focused attention. There you are focusing your whole of the mind and trying to focus. You are able to change and control your meditations. That is your mental health. And dhyan and samadhi is beyond the social world. This is a spiritual health. So, though these terms came a very late in the 19th century, but in the root of the yoga, everything is there. You have yam, niyam, asan, pranayam, pratyahara, dharana, dhyan, samadhi. And if you are doing it stepwise manner, controlling everything, you are able to control the complete health and achieve it with every part of it, be it a social, physical, mental or spiritual health. So we did a study on simple yogic practices. We tried to find out whether it gives you information about the cardiovascular, what is the effect on cardiovascular, respiratory or cognitive parameters. We did it for 45 days of 45 minutes per day exercise for 6 months, and we had the studies on what parameters at 3 months and 6 months. So what we got is, first, the heart rate reduced in first 3 months, and then it does not change much. वो बहुत ज्यादा नहीं बदलता है, बट एक चीज देखने लायक है कि आपका जो पहले हमारे पूरे ग्रुप का हार्ट रेट का वेरिएबिलिटी थी वो बहुत ज्यादा थी, वेरिएशन बहुत ज्यादा था, बट उसके बाद वेरिएशन कम होते चला गया। तो जो पूरा का पूरा ग्रुप था, वो पूरा का पूरा ग्रुप अब उनके हार्ट रेट एक ऑप्टिमल हार्ट रेट तक पहुंच गया, चाहे वो कम थे या ज्यादा थे। So, ये एक अच्छी चीज है। फिर रेट प्रेशर प्रोडक्ट होता है जब हम हार्ट रेट को सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर से मल्टीप्लाई करते हैं, ये हमको उसका ऑक्सीजन कंजम्पशन का एक पैरामीटर है जो उसका मार्कर की तरह काम करता है। तो वो उसमें भी ये पता चला कि रेट प्रेशर प्रोडक्ट ऑल्सो हैज रिड्यूस्ड, दैट मीन्स कि आपका हार्ट रेट भी कम हुआ बट आपका हार्ट काम तो अच्छा कर रहा है और उसकी ऑक्सीजन कंजम्पशन भी कम हो गई, मतलब एक्टिविटी तो इम्प्रूव हुई बट ऑक्सीजन कंजम्पशन कम हुआ। लाइकवाइज वी हैव गॉट दैट इन 3 months एंड 6 months बोथ योर सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर रिड्यूस्ड एंड योर डायस्टोलिक, दो इट वॉज नॉट सिग्निफिकेंट एट 3 months बट एंड 6 months इट हैज गॉन डाउन। इसका मतलब है कि आपका सिर्फ स्ट्रोक वॉल्यूम भी अफेक्ट होता है, आपका पेरिफेरल रेजिस्टेंस भी अफेक्ट होता है, आपका वीनस रिटर्न भी अफेक्ट होता है। सो पूरे के पूरे कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में आपका योगा काम करता है, रेस्पिरेटरी रेट भी कम हो जाता है और टाइडल वॉल्यूम बढ़ जाता है, फोर्स वाइटल कैपेसिटी भी बढ़ जाती है और पीक एक्सपिरेटरी फ्लो रेट भी बढ़ जाता है। जब हम फोकस्ड अटेंशन की बात करते हैं, जैसे लेटर कैंसिलेशन टेस्ट, सो फोकस्ड अटेंशन हैज इंक्रीज्ड एंड इट इज नॉट जस्ट इंक्रीज इन, इट इज इंक्रीज्ड एज यू गो ऑन प्रैक्टिसिंग। आप 3 महीने में भी बढ़ा और 3 महीने से 6 महीने में भी सिग्निफिकेंट बढ़ा है, तो आप जितना प्रैक्टिस करेंगे आपका फोकस्ड अटेंशन बहुत ज्यादा, स्पेशल
focused attention is the letter cancellation, and psychological well-being was also here it is not significant because we have done this study in healthy volunteers, but I'm not presenting this data here. But humne ek subgroup analysis kiya tha 80 saal ke सॉरी 60 इयर्स से बड़े लोगों में और 60 इयर्स से छोटे लोगों में. तो 60 इयर्स से ज्यादा बड़े लोगों में जनरल वेलबींग बहुत अच्छे से बढ़ा था. सो एजिंग पीपल दे हैव सो मेनी ऑफ इश्यूज, देन योगा कैन हेल्प देम आल्सो. सो योर कार्डियोवैस्कुलर, इट्स नॉट जस्ट दीज, यू कैन हैव रिड्यूस्ड लेफ्ट वेंट्रिकुलर एंडास्टोलिक वॉल्यूम, यू कैन हैव रिड्यूस्ड हार्ट रेट. It brings about the autonomic balance, reduction in doses of antihypertensive drugs, disease, decrease in VMA, you decrease in MDA levels, these are the antioxidants, improved endothelial functions, reduced arterial stiffness, decreased oxidant stress, and significant decrease in both systolic and diastolic BP. So it is basically proven that it is through vagal stimulation, many of these effects are occurring, right? Meditation also has potential to reduce the cardiovascular risk. And meditation ko American Heart Association ne ek adjuvant treatment ki tarah mana hai to reduce the कार्डियोवैस्कुलर रिस्क. अगर किसी को कार्डियोवैस्कुलर अगर कोई मेडिटेशन करता है तो उसको कार्डियोवैस्कुलर डिजीज होने के चांसेस कम हो जाते हैं, और जो जो जिसको हो गई है उसके प्रोग्रेशन भी स्लो हो जाता है, राइट. एंड रेस्पिरेटरी हेल्थ की अगर बात करें तो हमको पता है कि रिड्यूस्ड हार्ट रेट होगा, इंक्रीज्ड फोर्स वाइटल कैपेसिटी, इंक्रीज्ड breath holding time, increased maximum voluntary ventilation, improves the quality of life in asthmatic patients and COPD patients. It increases your PFR, reduces relaxation response, and reduce the oxygen consumption and improve the tidal ventilation. Yoga is being used in pulmonary rehab also. People have compared the yoga based module as well as the pulmonary rehab module, and then they combined it also, and they realized that when you jab aap yoga ko pulmonary rehab ke sath jod dete hain to overall un aspects pe bhi kaam hota hai jin pe sirf pulmonary rehab nahi kaam kar raha tha, like stress control, emotional regulation, right? Yoga technique called pranayama has like strength, stability, cardiorespiratory responses are better. So these things are actually helped. So your pranayama is a respiratory modulator. You can see that during pranayama, your heart rate and your blood pressure go and hand in hand, though everything is going hand in hand, but here your heart rate, your BP is leading the changes in heart rate. So this is this perturbation which you do with the help of your pranayama is being changing the whole system at the systemic level as well as at the level where you are you feel it on the physical. तो सिस्टम के लेवल पर कुछ कुछ चीजें होती हैं जब आप प्राणायाम करते हैं, और वो आपके पूरे बिहेवियर पर अफेक्ट करती है. और इस तरह से अगर देखें तो आपका एचआरवी, जिसे हम हार्ट रेट वेरिएबिलिटी कहते हैं, और हार्ट रेट वेरिएबिलिटी अपने ऑटोनॉमिक फंक्शन को बताती है, सो वो भी बहुत अच्छे से इम्प्रूव हो जाती है. अगर हम इसको जोड़े तो हमें पता है कि हार्ट और लंग आपस में इंटरकनेक्टेड हैं, एक ही केस में दोनों चीजें हैं, हार्ट और लंग. तो एक तो नर्वस सिस्टम के थ्रू हार्ट और लंग काम करते हैं,
और दूसरा मैकेनिकल इफेक्ट भी वहां काम करता है. सो ये लोग, ये तीनों चीजें, ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम एंड रेस्पिरेटरी सिस्टम आर इंटरलॉक, जिसको हम अगर फिजियोलॉजी में पढ़ें तो सेंट्रल ऑटोनॉमिक नर्वस नेटवर्क बोलते हैं, जिसमें स्ट्रेस वाला सिस्टम भी आ जाता है. और इसमें सब कुछ ब्लॉक्ड है, सिर्फ एक ही चीज हमारे पास है जो कि रेस्पिरेशन. अगर हम रेस्पिरेशन को टैप करें, और प्राणायाम इसका बहुत अच्छा तरीका है, तो हम अपने स्ट्रेस पर, अपने हार्ट पर और अपनी पूरी की पूरी बॉडी पर एक तरह से इम्प्रूव कर सकते हैं अपने सिम्टम्स को इसी तरह से. एंड ये सिर्फ मैकेनिकल नहीं है, ये आपके सेल्युलर लेवल तक जाता है, और कैल्शियम और पोटेशियम कंडक्टेंस के लेवल पर ये इफेक्ट जाता है. अगर हम देखें तो अगर हम पीक हार्ट रेट पावर निकालते हैं रेस्पिरेशन रेट में, तो नॉर्मली अगर हम स्पॉन्टेनियस ब्रीदिंग कर रहे होते हैं तो रेट किसी का कुछ भी हो सकता है, पर अगर हम पेस्ड ब्रीदिंग कर रहे हैं, जो कि प्राणायाम का तरीका है, तो हम एक्चुअली रेट के साथ साथ अपने पीक फ्रीक्वेंसी को चेंज करते हैं. और सबसे ज्यादा हार्ट रेट वेरिएबिलिटी जो अपने को आती है, सब जो ज्यादा हार्ट रेट वेरिएबिलिटी अच्छा होता है. तो अगर हम 6 breaths per minute के अराउंड हैं, ब्रीदिंग कर रहे हैं, उस समय सबसे ज्यादा हार्ट रेट वेरिएबिलिटी होती है, और उस समय जो आपका बैलेंस होता है टुवर्ड्स पैरासिम्पेथेटिक वो भी सबसे ज्यादा होता है. इसीलिए जब हम स्लो डीप ब्रीदिंग की बात करते हैं या रेजोनेंट ब्रीदिंग की बात करते हैं, पीपल टॉक अबाउट द हार्ट द रेस्पिरेटरी रेट. गुड मॉर्निंग, जो लोग सो गए हैं प्लीज जाग जाओ, अगर कोई समस्या है तो प्लीज बोलो, क्योंकि हम आपके लिए आए हैं. अगर आप लोग सोएंगे तो फिर हम तो अपने, हमारे पास अपना वो था, हम अपने घर में पढ़ लेते, क्यों बच्चा पार्टी. इतना बोरिंग है क्या कि सब सो जाएंगे. ओके, विल कम बैक. सो सिक्स, जब हम रेजोनेंट ब्रीदिंग की बात करते हैं या फिर हम एक डीप ब्रीदिंग की बात करते हैं, हम हमेशा 5 to 6 breaths per minute की बात करते हैं. इसीलिए क्योंकि वहां पर हार्ट रेट वेरिएबिलिटी सबसे ज्यादा होती है, और हमारे तीनों सिस्टम जो है वो सबसे ज्यादा सिंक्रोनाइज्ड होते हैं. ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपका हार्ट और लंग पे ही काम होता है. अगर आप प्राणायाम करते हैं तो आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम भी एक्टिवेट होता है, और उसकी वजह से अटेंशन, रिलैक्सेशन और मेमोरी भी बढ़ जाती है. और मेमोरी और अटेंशन और रिलैक्सेशन आप लोगों को एग्जाम पास करने के लिए भी चाहिए, तो आप लोग को होना चाहिए एक्टिव. और सो प्राणायाम सीम्स टू हैव अ सिग्निफिकेंट पॉजिटिव इफेक्ट ऑन टेस्ट एंजाइटी एंड टेस्ट परफॉर्मेंस. इट कुड बी यूज्ड एज एन इम्पॉर्टेंट टेक्निक बाय स्टूडेंट्स प्रायर टू देयर एग्जामिनेशन टू रिड्यूस देयर टेस्ट एंजाइटी एंड इंक्रीज देयर टेस्ट परफॉर्मेंस. कुछ नहीं कर सकते हो तो अच्छे से डीप ब्रीदिंग करो और एग्जाम देने पहुंच जाओ, तो तुम्हारा एग्जाम. और ऐसा भी देखा गया है कि अगर आप एग्जाम में बैठे हुए हैं और कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है और आप डीप ब्रीदिंग करते हैं तो आपका रिकॉल बेटर हो जाता है, राइट. सो कॉग्निशन के लिए भी इम्पॉर्टेंट है. इट हेल्प्स इन अचीविंग योर कॉन्सेंट्रेशन, इट गिव्स यू हाई स्कोर इन लाइफ सेटिस्फेक्शन, लोअर्स द स्कोर्स इन एक्साइटेबिलिटी, एग्रेसिवनेस, ओपननेस, emotionality and somatic complaints. There are melatonin increases, subjective well-being also increases. There is reduction in anxiety and depression, reduction in planning time for complex tasks. जो आप लोगों को लगता है ना हैराम इतना सारा कुछ है हम कैसे करेंगे, उनका टाइम भी कम हो जाता है. यू कैन सॉल्व प्रॉब्लम्स इन shorter time, right? So then you have improved delayed recall and spatial information. कई बारी अपने को याद नहीं आ रहा होता,
वो भी आपके योगा से बढ़ जाता है. योर ब्रेन परफॉर्मेंस इंक्रीजेस एंड देर आर साइंटिफिक स्टडीज फ्रॉम एम्स दिल्ली एंड अदर सेंटर्स वेयर दे सेड दैट योगा कैन इम्प्रूव ग्रे मैटर. एंड ग्रे मैटर पता है ना सबको, वहां पर नर्व सेल्स होते हैं. नर्व सेल्स होंगे तो आपका ब्रेन ज्यादा अच्छे से काम करेगा, राइट? सो आपका मसल कंट्रोल, सेंसरी परसेप्शन, विजन, हियरिंग, मेमोरी, स्पीच, डिसीजन मेकिंग, सब कुछ इम्प्रूव हो जाएगा, राइट? देर आर स्टडीज, आई एम नॉट गोइंग इन टू द डिटेल्स ऑफ दिस स्टडीज, बट दे सेड दैट लाइक इफ यू डू योगा यू कैन एक्चुअली हेल्प इन इट हेल्प इन गोल डायरेक्टेड बिहेवियर एंड रेगुलेटिंग दिस इमोशनल रिस्पॉन्स. है ना, मन नहीं कर रहा वाला फीलिंग से बाहर आ जाते हैं. एंड सारे बच्चों को कभी ना कभी ऐसी वाली फीलिंग जरूर आती है कि मन नहीं कर रहा, राइट? सो एंड ऑल्सो यू हैव इट कैन इम्प्रूव योर मेंटल फ्लेक्सिबिलिटी, टास्क स्विचिंग एंड रिकॉल, वेरी इंपॉर्टेंट. सो देर इज दी एंड इट्स नॉट जस्ट बिहेवियरल स्टडी, द मॉलिकुलर स्टडी, NF कापा बीटा एसोसिएटेड pro inflammatory genes also, it goes to that level and it improves the stress, right? Improves the stress means stress nahi hona bhi kharab hai. So there is something called as distress and there is something called eustress. So you have to have eustress in your life, right? And it improves your emotional quotient. 72% significant increase in the emotional intelligent quotient in managers undergoing yoga based self management of excessive tension program. So us level ke jo log top level ke management mein log hote hain unme bhi 72% log aise the jinme ki emotional quotient improve ho gaya. Aap log to वैसे ही बहुत अच्छे हो, so aap mein to pakka hi ho jayega, right? And it's not just ek test but pura emotional processing ka tarika hi badal jata hai and aap resilient ho jate ho. Do cheeze hain, ek hota hai alexithymic aur ek hota hai resilient. Alexithymic hota hai wo aadmi shunya ho jata hai, emotions mehsoos hi nahi ho rahe, par resilience wo hota hai jisme aapko mehsoos ho kar ke bhi aapke response बिल्कुल कंट्रोल्ड है. आप जितना चाहेंगे उतना रिएक्ट करेंगे. तो आप रिएक्ट करना छोड़ देते हैं, आप रिस्पॉन्ड करना शुरू करते हैं. और योगा सबसे इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स के लिए है बिकॉज स्ट्रेस का, एग्जाम का स्ट्रेस गायब हो जाता है. गायब तो नहीं हो सकता बट यू स्ट्रेस हो जाता है एंड यू कैन डील इट बेटर. सो देयर इज अ स्टडी where 60 students underwent daily yoga sessions for 12 weeks and their stress response before an exam was measured and during the exam the yoga group had comparatively lower cortisol and lower INF alpha than a control group and also the yoga group had significantly lower perceived stress. So aapka stress perception kam ho jata hai, aapka performance kam ho jata hai and it is proven by these studies, right? So it also helps in anxiety and depression, and you can see that almost all the levels of body system is because it just can help you in global disease burden and improve clinical outcome, improve neuroplasticity, improved mind body communications, improved cellular health and also increased genomic stability. So these are studies which have shown that if you do yoga you are actually, as Sri Aurobindo said, we can go to a level of superhuman race, right? Neend bhi aaye nahi to bhi yoga kar lo, क्योंकि आज की जनरेशन को नींद ना आने की बड़ी बीमारी है. रीजन कि हम स्क्रीन टाइम बढ़ा देते हैं,
और स्क्रीन में ऐसा नहीं है कि हम अकेले होकर के भी, एक हम ऐसे दुनिया में हैं जहाँ की हमारे पास बहुत सारे इंफॉर्मेशन आ रही है, तो अगर हम उस वजह से नींद में नहीं है तब तो हमको उसको बंद कर देना है, नींद आ जाएगी, और अगर नींद नहीं ही आ रही है सो देन यू हैव टू हेल्प, राइट? देर आर फिजिकल बेनिफिट्स ऑल्सो, यू ऑल नो दैट इट स्ट्रेंथन्स बोन, राइट? इट ब्रिंग्स फ्लेक्सिबिलिटी टू योर मसल्स, joints, right? So there are many studies which says like 10 minutes pranayama, 10 minutes warming and 45 minutes. So approximately 1 hour every day, then you can have a problem, joint mobility ka problem khatam ho jata hai, muscle strength badh jati hai, as well as soft tissue flexibility bhi badh jati hai. Very easy pose to do is tree pose, and आप लोगों को तो बताने की जरूरत नहीं है, आप हमसे ज्यादा जानते हो इस बारे में. Strong spine के लिए ये बहुत important है, and to an extent कि American College of Physicians have used and taken as a first line treatment for chronic low back pain. So yoga is now recommended by an American College of Physicians, the top body, as a first line treatment of chronic low back pain. Kuch aur karne se pehle aapko yoga dena chahiye. So see the effect. The cat cow pose is very good for that. Pain relief is also there. So if you do yoga, and I myself is a very good example of it. I had some issue with my abdominal. So I developed IBS after that. मेरे को पेट में दर्द होता है, एंड बिकॉज बाय ग्रेस ऑफ माय फादर ही इज आल्सो अ योगी, ही टॉट मी फ्यू थिंग्स, एंड आई कैन स्लीप इन डीप पेन विदाउट एनी एनाल्जेसिक. सो दीस थिंग्स हैव टू, एंड पर मैं किसी को टीच नहीं कर सकती हूँ, जो मैंने सीखा है, जो मेरे साथ होता है, मैं नहीं कर सकती किसी को टीच, बट आई नो कि अगर हम अपनी बॉडी को समझें और कुछ योगिक प्रैक्टिसेस को करें तो ये पॉसिबल है, राइट? आर्थराइटिस सिम्टम्स, वी ऑल नो दैट इट, ऑस्टियोपोरोसिस, ऑल द फीमेल्स एंड मोस्ट ऑफ द मेल्स मे गेट टू हैव ऑस्टियोपोरोटिक चेंजेस, बट इफ यू आर डूइंग इट रेगुलरली मोस्ट प्रोबेबली इवन अ सिंपल सूर्य नमस्कार काइंड ऑफ अ थिंग, इट हेल्प्स इन मिनरलाइजेशन ऑफ बोन्स एंड द मसल स्ट्रेंथ. सो सार्कोपीनिया, एज रिलेटेड सार्कोपीनिया एंड ऑस्टियोपोरोसिस दोनों इम्प्रूव हो जाता है, राइट? एंड ये बहुत बड़ी बात नहीं है कि हमको बहुत बड़ा कुछ अपनी लाइफ में डालना है, हमको एक छोटा सा सेशन डालना होता है, सिर्फ 20 मिनट का सिंगल सेशन अगर अपन करते हैं तो भी जो वो है मॉलिकुलर लेवल तक जाता है, आपके प्रो इन्फ्लेमेटरी बायोमार्कर्स सलाइवा में इंक्रीज होते हैं. सो यू कैन सी दैट कितना अच्छा है अगर आप करते हैं. ठीक है, आप लोग तो, हम लोग बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, बट हम सब यंग हैं अभी. सो अगर आप योगा करते हैं तो आपकी सेलुलर एजिंग भी इंप्रूव हो जाती है, एंड यू एज हेल्दी, यू डोंट ग्रो ओल्ड. You age healthy, not grow old. So, yoga transforms your body and your mind. ऐसा नहीं है कि तुम करोगे, मैं करूंगी, सब एक. So it does not fits. It has differential effects. You can see those people who we have divided people based on their response to entitled carbon dioxide, and you can see. The people are behaving differently, and what is optimal, and they are reaching to a level which is optimal for their health as their baseline. So according to their baseline, yoga may have differential effect to every one of us. That's the beauty of yoga. So it amplifies world health and well-being. So let's breathe, believe and receive. So now, thank you, and I'm ready for some handling some questions.
any questions you may ask. हाँ जी सी टाइम मैनेजमेंट तो आपको करना पड़ेगा. आपको ये देखना पड़ेगा कि आप ना योगा को एक बर्डन की तरह मत लीजिए. आप योगा को अपने लाइफस्टाइल में डाल देंगे तो हो जाएगा. जैसे आप लोग तो योगा टीचर्स बनने वाले हैं, राइट? सो आप लोगों को ये देखना होगा कि आप इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं. तो कई बार होता है कि हम इंस्ट्रक्शन देते हैं बट हम अपने ऊपर नहीं कर रहे होते. तो आप ये तय कर लीजिए कि आप कौन सी एक्सरसाइज आपके स्टूडेंट्स के साथ करने वाले हैं और कौन सी नहीं. और आपको ज्यादा बेहतर है कि आपकी कंडीशन के लिए कौन सी एक्सरसाइजेस इंपॉर्टेंट है और आप कौन सी चीजों को. अब ऐसा भी हो सकता है कि आपने 45 मिनट्स का एक शेड्यूल बनाया है जो आपको करना है, बट अगर आप खुद करेंगे तो पूरा टेस्ट क्लासेस कैसे लेंगे. तो आप ये कर सकते हैं कि एक एक्सरसाइज आप इस ग्रुप के साथ करेंगे, एक इसके. सो नेट आप पूरा कंप्लीट करेंगे और आप आपकी क्लास भी ले पाएंगे और आप खुद भी प्रैक्टिस कर पाएंगे. इस तरह से आपको करना होगा और इसको आपको लाइफ के अपनी लाइफस्टाइल में ढाल लेना होगा. तो जो इंफॉर्मेशन आप दूसरों को दे रहे हैं उसको इनर में अपने लाइफस्टाइल के हिसाब से, अपने शेड्यूल के हिसाब से टुकड़ों में करके आप कर सकते हैं. बिकॉज एक सिंगल, अगर आप 10 मिनट कोई चीज कर रहे हैं वो आपका है और रिपीटेडली कर रहे हैं वो आपको इफेक्ट तो करेगा. तो अगर आप आधे घंटे की क्लास या एक घंटे की क्लास किसी के साथ ले रहे हैं और लग करके आपने 10 मिनट उनके साथ कर लिया और बाद में उनको इंस्ट्रक्शन देते हुए समझा रहे हैं तो दैट्स ओके. सो आप 10-10 मिनट करके एक घंटा आराम से निकाल सकते हैं अपने लिए. ट्रैवलिंग के टाइम में आप प्राणायाम और सूक्ष्म व्यायाम को कभी भी कहीं भी कर सकते हैं एंड आप लोग ज्यादा बेहतर समझ सकते हैं इस बात. होप आई हैव आंसर्ड योर क्वेश्चन. एनीवन एल्स? Thank you so much, ma'am, for presenting such an enriching session and presenting a new perspective, unique perspective to us. And I would like to thank the students for an active participation. Now, I would like to request Dr. Ayan Acharya sir, program officer and head of the teaching department, for his remarks on today's session. Please, sir. Please welcome, sir. आज के वक्ता डॉक्टर ओमलता भगत, प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ फिजियोलॉजी, ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस, जोधपुर. मेरी कोलीग मोहम्मद तैयब आलम जी, फैकल्टी मेंबर्स एंड स्टूडेंट्स, जब हम योग को पढ़ते हैं, योग का नॉलेज ग्रहण करने के लिए यहाँ आए हैं, तो हम स्टार्ट करते हैं आमतौर पर अपना ट्रेडिशनल टेक्स्ट से. हठ योग प्रदीपिका हो सकता है, हठ योग का बाकी टेक्स्ट हो सकता है, पतंजलि योग सूत्र हो सकता है, या थोड़ा बहुत फिलोसॉफिकल योगा फिलोसफी रिलेटेड टेक्स्ट हो सकता है. हालांकि कई एक्सपर्ट का या बाकी कुछ लोगों का भी ये राय है कि भाई हजारों साल पहले हमारे जो टेक्स्ट में इस तरह की क्लेम या उल्लेख उद्धरण दिया है
कि भाई ये करने से ये होगा, तभी क्या रिसर्च की जरूरत है। इस तरफ की क्वेश्चन अक्सर लोगों के मन में, विद्यार्थियों के मन में होता है। हालांकि टू कोट फ्यू सच एग्जाम्पल्स, कई जगह आप जो पढ़ेंगे थोड़ा ध्यान से, हठयोग प्रदीपिका या गेरण संहिता इस तरफ की बुक्स को, कई जगह लिखा है कि सर्व रोग विनाशनम, है ना, कई जगह लिखा है दिव्य दृष्टि प्रदायकम। हो सकता है वो बहुत टॉल क्लेम हमें अभी लगता होगा, लेकिन इन रियलिटी उसको उस तरफ से प्रैक्टिस करेंगे तो वो सटन तरीके से वो उसको वो जो इफेक्ट है आपको मिलना ही। जब हम उस जमाने में, हो सकता है कि इस तरफ की जो भी है, जो रिसर्च की टूल्स या इस तरफ की साइंटिफिक मेथड्स हुआ नहीं होगा, लेकिन अब हम उसी बात को किसी मेडिकल फ्रेटर्नी के सामने, मेडिकल प्रोफेशनल के सामने कहेंगे तो वो हंसेंगे ऑब्वियसली, है ना। मतलब वी हैव टू पुट आवर क्लेम्स इन द लैंग्वेज व्हाट दे अंडरस्टैंड, राइट। उसके लिए हमें इस तरफ के फिजियोलॉजिकल एस्पेक्ट होगा, क्लिनिकल रिसर्च होगा, ये सब इसकी बहुत जरूर है। उसमें भी मान के चले एक हेल्दी इंडिविजुअल को आप डील कर रहे हैं एज ए टीचर, उसको कुछ सिखा रहे हैं, उसमें बहुत ज़्यादा परेशान होने का संभावना नहीं है। लेकिन जब आपके पास कोई पेशेंट आता है, उसमें मान के चले एक डायबिटीज़ भी हो सकता है, माइल्ड हो सकता है, लेकिन कुछ लोग सीवियर हो सकता है, कुछ लोग इंसुलिन में डिपेंडेंट है, या उस डायबिटीज़ का कुछ कॉम्प्लिकेशन से भी वो ग्रसित है, उस तरफ की कंडीशन में आप लोगों को बहुत केयरफुल भी रहना है और उसके बैकग्राउंड आपको कम्प्लीटली पता होना चाहिए कि भाई एग्जैक्टली इस पर्टिकुलर डिजीज़ में होता क्या है, क्यों हो रहा है, और उसको हम योग के माध्यम से कैसे रोक सकते हैं। तब तक आप उसकी फिजियोलॉजी नहीं समझेंगे, और पैथोफिजियोलॉजी कहते हैं, पैथोफिजियोलॉजी हम नहीं समझेंगे तब तक उसको ढंग से हम लाइन ऑफ ट्रीटमेंट देना पॉसिबल नहीं हो पाएगा। अदरवाइज वही है, 10 लोग आ गए, आप अपना चालू कर दिए सूक्ष्म व्यायाम से या आसन से, सूर्य नमस्कार से, उसको चलते रहे, ठीक है, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ इफेक्ट तो डालेगा ही योग, लेकिन टू दी पॉइंट, पिन पॉइंटेड इफेक्ट आपको किसी पेशेंट में लाना है तो यू हैव टू मेटिकुलसली प्लान दी ट्रीटमेंट दीज थिंग्स एज पर देयर कंडीशन बाई अंडरस्टैंडिंग देयर कंप्लीट डिजीज प्रोफाइल। मैडम ने शुरुआत से ही WHO का हेल्थ से चालू की है, WHO के डेफिनेशन है, ट्रेडिशनल रेफरेंसेस दिए हैं, काय संपत्ति के बारे में बात की है, फिर अष्टांग योग की बात की है, और कई सारे जो रिसर्च हुए उसकी एक समराइज्ड फॉर्मेट में आपको आपका सामने रखने का प्रयास किया। शायद इट्स ए वेरी इंफॉर्मेटिव एंड यूजफुल इंफॉर्मेशन और द लेक्चर व्हाट शी हैज गिवन, कंटेंट शी हैज गिवन टू यू पीपल। जब हम बात करते हैं ऑटोनॉमस नर्वस सिस्टम की, तो वहाँ अक्सर हमने देखा है और रिसर्च से भी प्रूव हुआ है कि जो लॉन्ग टर्म प्रैक्टिशनर्स है, 5 साल से 10 साल से 15 साल से जो कर रहा है, उनका ऑटोमेटिकली जो पैरासिम्पेथेटिक डोमिनेंस की तरफ जाते हैं। पैरासिम्पेथेटिक डोमिनेंस से क्या होता है कि जो एक दूसरी बात बहुत अच्छी बात मैडम ने कही, डोंट रिएक्ट बट रेस्पॉन्ड, है ना, जो पैरासिम्पेथेटिक डोमिनेंस से आपका रिएक्टिविटी का जो टेंडेंसी है वो कम हो जाता है और रेस्पॉन्स की, रेस्पॉन्ड करने का जो टेंडेंसी है वो बढ़ जाता है। इस तरह से ब्रेन परफॉर्मेंस की बात कही मैडम ने, इमोशनल क्वोशेंट की बात कही। ओवरऑल I am not a very competent to comment on the subject matter of what she has dealt today, but as a whole, even for me also, it's an educative lecture. इतना सारा content वो आप हमारे सामने रखे हैं, student के लिए खासकर इसको utilize करना चाहिए, और इस तरफ के lecture से आप लोगों के दिमाग में, इसमें दिल में एक जिज्ञास
पैदा होता है कि भाई मुझे और भी इसको गहराई में जाकर सीखना है या उसको लर्न करना है. वंस अगेन आई एक्सटेंड माय हार्टफेल्ट थैंक्स टू डॉक्टर भगत मैडम फॉर हर फॉर स्पेयरिंग हर वैल्यूएबल टाइम टू बी विद अस एंड टू डिलीवर दिस लेक्चर. मैं समझता हूँ कि आने वाले दिनों में भी उनकी जो एक्सपर्टाइज है वो कहीं ना कहीं इंस्टीट्यूट यूज़ करेगा. वंस अगेन थैंक यू वेरी मच मैडम. थैंक यू वेरी मच. थैंक यू सर. योर इंसाइट्स एडेड सिग्निफिकेंट वैल्यू टू टुडेज सेशन. सो नाउ to conclude the session, we will now conclude the session with Shanti Path. Please fold your hands with your neck and back straight and close your eyes. Shanti, Shanti. Thank you.